Hello my dear students, I welcome you all in my English channel and yes, today we are going to study chapter 3 Elias, okay, from your book Roots and Wings. So let's begin. Elias, these are the pictures and you have to tell me whether are they happy or not, ठीक है, वो लोग खुश हैं या नहीं. Answer these questions. Do you think the people shown in the pictures are happy? आपको बताना है कि ये जो लोग पिक्चर में दिख रहे हैं ये खुश हैं या नहीं हैं. तो अगर ये खुश हैं तो आप मुझे चैट बॉक्स में बताइए, अगर नहीं हैं तो भी बताइए. What makes you happy? अब आपको ये बताना है कि आप किस वजह से खुश होते हैं. What makes your parents happy? और आपके मम्मी पापा किस बात से खुश होते हैं? Please reply these things in chat box. Match the male animals with your female animals. आपको यहाँ पर जो male animals दिए गए हैं इनको female animals के साथ match करना है. So horse means घोड़ा होता है और घोड़े का जो घोड़े को हम क्या बोलते हैं उसका opposite क्या होगा? घोड़ी. So in हिंदी in English we call it mare. Okay? Now sheep. Sheep का जो female animal होता है इसको हम क्या कहते हैं? Ewe कहते हैं. Deer, doe, fox, vixen, bull, cow. So let's begin. Read and enjoy. Leo Tolstoy was a famous Russian author and one of the world's greatest novelist. आपको पता है जो Leo Tolstoy हैं, जो इसके writer हैं, was a famous Russian author. ये एक Russian author थे and one of the world's greatest novelist. और ये दुनिया के सबसे महान उपन्यासकार माने जाते हैं. He was born in a well-known aristocratic family. और ये बहुत माने जाने परिवार में इनका जन्म हुआ था. His parents died when he was young. और उनके मम्मी पापा की डेथ तभी हो गई थी जब ये बहुत यंग थे. So he and his siblings were brought up by relatives. तो इनके जो relatives थे उन्होंने ही इन लोगों को पाल पोष के बड़ा किया. He was mainly taught at home. ठीक है, इन्हें घर पर ही शिक्षा मिली थी by tutors. ट्यूशन लगी थी, घर पर ही इनको टीचर्स पढ़ाने आते थे. But went to Kazan University to study law. Later on ये Kazan गए. Kazan एक university है, ठीक है, Kazan University गए जहाँ पर इन्होंने law की पढ़ाई की. Tolstoy left the university in the middle of his studies. Tolstoy ने यूनिवर्सिटी को बीच में ही छोड़ दिया. He worked in the army for some time. और कुछ समय तक इन्होंने आर्मी में ही काम किया. And later took up writing. और फिर इन्होंने लिखना भी शुरू किया. Some of his remarkable creations are War and Peace. इनका जो remarkable creations की बात करें, रचनाओं की बात करें, तो इनकी बुक है War and Peace and Anna Karenina. So let's read about story by Tolstoy. Tolstoy ने ही ये स्टोरी लिखी है about a man, एक आदमी के बारे में जिसे क्या कहते हैं? Elias कहते हैं. There once lived a man called Elias. ठीक है, There once lived a man, एक आदमी रहता था जिसका नाम था Elias. और कहाँ रहता था वो? कूफा में. Elias father died After one year of Elias' marriage, Elias की शादी के लगभग एक साल के बाद ही उनके पिताजी की मृत्यु हो गई. He didn't leave him much property. और Elias के फादर ने उनके लिए ज़्यादा प्रॉपर्टी नहीं छोड़ी. Elias then had only 7 mares. उनके पास उस समय सिर्फ 7 घोड़ियाँ थी, mares है ना, female horses थी उनके पास, ठीक है. So 2 cows और 2 गाय थी and about a score. Score means 20 of sheep थे इनके पास. He was a good manager और वो एक अच्छे manager थे and soon began to acquire more और धीरे धीरे उन्होंने और चीज़ें रखना शुरू कर दी. He and his wife worked from morning till night. वो और उसकी पत्नी सुबह से शाम तक काम करते थे. Rising earlier than others, दूसरों से पहले वो उठ जाते थे and going late to bed और देर से वो बिस्तर पे सोने जाते थे. His possessions increased year by year और इनका जो पोजीशंस था वो धीरे धीरे बढ़ता गया, इनकी संपत्ति धीरे धीरे बढ़ती गई. Elias gradually acquired great wealth और Elias के पास जो था धीरे धीरे बहुत सारी संपत्ति हो गई. At the end of 35 years और जब वो 35 साल के हुए, he had 200 horses. Means जो उनके पास पहले कितने horses थे बच्चों, उनके पास सिर्फ 7 थे ना, और धीरे धीरे वो बढ़ के कितने हो गए? 200. 150 heads of cattle, 150 cattle भी हो गए उनके पास and 200 sheep.
और 1200 भेड़ हो गई। ही हायर्ड मैन एंड वुमेन टू वर्क फॉर हिम और ही हायर्ड मीन्स ही एम्प्लॉयड, उन्होंने रोजगार दिया किसको, आदमियों को भी और वुमेन को भी उनके लिए काम करने के लिए। दे टेंडेड मीन्स दे केयर्ड हिज फ्लॉक्स, वो उसके जो भेड़ थे, जो गायें थी, जो हर्ड्स थे, उनके वो देखभाल करते थे। मिल्क्ड हिज मेयर्स और उसके मेयर्स और जो काउस थे उनको, उनसे दूध निकालते थे। एंड मेड क्यूमिस, क्यूमिस क्या होता है, क्यूमिस इज अ स्पेशल काइंड ऑफ ड्रिंक, क्यूमिस जो होता है वो एक विशेष तरह का ड्रिंक होता है, बटर एंड चीज, जो कि बटर और चीज से मिलकर बना होता है। एलायस हैड एन अबंडेंस ऑफ एवरीथिंग, एलायस के पास सब कुछ बहुत ज़्यादा था। एंड एवरी वन इन द डिस्ट्रिक्ट एनवायर्ड हिम, और उस जिले में जितने भी रहने वाले लोग थे सब उससे ईर्ष्या करते थे, जलन रखते थे। इन्फ्लुएंशियल पीपल हर्ड ऑफ हिम, और जो लोग उससे प्रभावित होते थे उनके बारे में सुनते थे। एंड वॉन्टेड टू बी अक्वाइंटेड विद हिम, और उनसे परिचय करना चाहते थे, है ना, वॉन्टेड टू बी फेमिलियर, अक्वाइंटेड मीन्स फेमिलियर। पीपल फ्रॉम डिस्टेंस प्लेसेज विजिटेड हिम, लोग दूर दूर से उनसे मिलने आते थे। ही वेलकम्ड एवरी वन एंड गेव देम फूड, वो सभी का स्वागत करते थे और सभी को भोजन देते थे। एलायस हैड थ्री चिल्ड्रेन, टू सन्स, एलायस के पास कितने चिल्ड्रेन थे, थ्री चिल्ड्रेन, तीन बच्चे थे जिसमें दो बेटे और एक बेटी थी। ही मैरिड देम ऑल ऑफ, उसने सभी की शादी कर दी। व्हेन ही वाज पुअर हिज सन्स हैड वर्कड विद हिम, जब वो गरीब था तब उसके बच्चे उसके साथ काम करते थे। दे लुक्ड आफ्टर द फ्लॉक्स, और वो भेड़ों को भी देखते थे। एंड हर्ड्स देमसेल्व्स, और गाय को भी। बट व्हेन एलायस ग्रू, लेकिन जैसे जैसे एलायस बूढ़ा होने लगा और रिच होने लगा, दे गॉट स्पॉइल्ड, दे गॉट स्पॉइल्ड मीन्स दे गॉट डैमेज, ठीक है। द एल्डेस्ट वॉज किल्ड इन अ ब्रॉल, जो सबसे बड़ा बेटा था वो एक फाइट में मारा गया, ब्रॉल मीन्स फाइट, ठीक है, तो वो एक फाइट में मारा गया। एंड द यंगर, और जो छोटा बेटा था, वन स्टॉप डोबिंग हिज फादर, और उसने अपने पापा की बात को मानना छोड़ दिया। सो दे लिव्ड सेपरेटली, इसलिए वो दोनों अलग अलग रहने लगे। एलायस गेव हिज सन अ हाउस, एलायस ने अपने बेटे को एक घर दे दिया। एंड सम ऑफ द कैटल, और अपनी कुछ कैटल भी दे दी। दिस डिमिनिश्ड हिज वेल्थ, इसने जो उसका धन था इसकी वजह से कम हो गया। Soon many of his sheep died due to a disease, और धीरे धीरे उसकी बहुत सारी भेड़ें एक बीमारी की वजह से मर गई। This was followed by a bad harvest, और यहीं पे सिर्फ चीज़ें ख़त्म नहीं हुई बल्कि बहुत उसकी फसलें जो थी वो बर्बाद हो गई, ठीक है। एंड देन द किर्गिज स्टोल हिज बेस्ट हर्ड ऑफ हॉर्सेज, किर्गिज ने उसका जो बेस्ट हॉर्सेज का जो हर्ड था, जो ग्रुप था, उसने चुरा लिया। किर्गिज क्या होते हैं, मंगोलियन रेस होती है जो कि सेंट्रल एशिया में पाई जाती है, ठीक है। हिज वेल्थ डिक्रीजेज, धीरे धीरे जो उसका धन था वो कम होने लगा। ही हैड टू सेल ऑफ हिज कारपेट्स, अब उसको अपने कालीन को बेचना पड़ा, फर्श को बेचने पड़े, सैडल्स जो घोड़े पे सीट लगी होती है उन सीट्स को भी बेचना पड़ा, टेंट्स को भी बेचना पड़ा। एंड द रिमेनिंग कैटल, और जो कैटल बचे हुए थे उनको भी अब उसे बेचना पड़ा। हिज सन हु हैड पार्टेड, उसका बेटा जो कि उनसे अलग हो गया था, वेंट टू अ फार ऑफ कंट्री, वो दूसरे देश चला गया। एंड हिज डॉटर वॉज डेड, और ही एंड हिज डॉटर वॉज डेड, और जो उसकी इकलौती बेटी थी उसकी भी डेथ हो गई थी। ही एंड हिज वाइफ, वो और उसकी जो पत्नी थी जिनका नाम था शेम शेमागी, हैड ग्रोन ओल्ड, वो दोनों ही अब बूढ़े हो गए थे। देयर वॉज नो वन टू लुक आफ्टर देम, और कोई भी उनकी देखभाल करने वाला नहीं था, क्योंकि जो उनका एल्डर बेटा था वो एक फाइट में मारा गया था, जो छोटा बेटा था वो दूसरी कंट्री में चला गया था, और जो उसकी बेटी थी उसकी भी डेथ हो गई थी, ठीक है। सो यहाँ पर सिर्फ एलायस और शेम शेमागी जो कि उसकी वाइफ थी, वही दोनों बचे थे। देयर नेबर मोहम्मद शाह लिव्ड कंफर्टेबली, उनके जो पड़ोस में रहते थे, है ना, उनका नाम क्या था, मोहम्मद शाह जो थे वो बहुत ही कंफर्टेबली, बहुत ही आराम से रहते थे। एंड वॉज अ गुड मैन, और वो एक बहुत अच्छे इंसान थे, है ना। ही हैड पिटी ऑन एलायस, और उनको बहुत दया आती थी एलायस के ऊपर। एंड रिमेम्बर्ड, और वो याद करते थे द हॉस्पिटैलिटी ऑफ एलायस, ठीक है, वो एलायस के हॉस्पिटैलिटी को भी याद करते थे, ठीक है। हॉस्पिटैलिटी मीन्स जो उनका फ्रेंडली नेचर था। कम एंड लिव विद मी, और वो एलायस के पास गए और उन्होंने उनसे कहा आओ और मेरे साथ रहो। एलायस यू एंड योर ओल्ड
योर ओल्ड वुमन, तुम और तुम्हारी जो स्त्री हैं या तुम्हारी जो वाइफ हैं वो आए और हमारे साथ रहें। इन समर यू कैन वर्क इन माई मेलन गार्डन, गर्मियों के दिनों में आप मेरे जो मेरा मेलन का बगीचा है उसमें काम कर सकते हैं। एज मच एज योर स्ट्रेंथ अलाउज, जितना आपकी ताकत आपको अलाउ करे उतना आप काम करिए। एंड इन विंटर फीड माई कैटल, और जाड़े के मौसम में जो भी हमारी कैटल हैं, पशु हैं, उनको आप चारा खिलाइए। वेन यू नीड एनी थिंग, जब आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो टेल मी, मुझे बताओ, एंड यू शैल हैव इट, तुम्हें वो अवश्य मिलेगा। एलास थैंक्ड हिज नेबर, ठीक है, एलायस ने अपने पड़ोसी को धन्यवाद दिया। ही एंड हिज वाइफ बिगैन टू वर्क एज लेबरर्स एंड डिड ऑल वर्क सिंसियरली, ठीक है, वो और उसकी पत्नी ने वहाँ पर काम करना शुरू किया एंड डिड ऑल द वर्क सिंसियरली, और सभी काम को उन्होंने बहुत सिंसियरिटी के साथ किया। दे फाउंड इट हार्ड इन द बिगनिंग, शुरू में उन्हें ऐसा करना बहुत कठिन लगा, बट यूज टू द वर्क दे वर नॉट लेजी एट ऑल, ठीक है, लेकिन फिर वो धीरे धीरे उसी काम को करने को आदि हो गए और वो बिल्कुल भी आलसी नहीं थे। वन डे मोहम्मद शाह रिलेटिव केम टू विजिट हिम, एक दिन मोहम्मद शाह के जो रिलेटिव थे वो दूर से उससे मिलने आए। आफ्टर प्रिपेयरिंग एंड ऑफरिंग देम फूड, भोजन बनाने के बाद और उन्हें खाना खिलाने के बाद, एलायस फिनिश्ड द वर्क, एलायस ने अपना काम खत्म कर दिया। मोहम्मद शाह टोल्ड वन ऑफ हिज गेस्ट अबाउट एलायस, ठीक है, मोहम्मद शाह ने अपने एक गेस्ट को एलायस के बारे में बताया। एंड ही सेड, और उन्होंने कहा, दैट ही वॉज अवेयर ऑफ एलायस एंड हिज फेम, उसने कहा कि शायद आपको एलायस और उसके फेम के बारे में, उसके प्रसिद्धि के बारे में आपको पता होगा। Then Muhammad Shah told his guest that the old man and the wife worked for him, और उसने बताया कि जो कभी इतने famous हुआ करते थे, जो कभी बहुत rich हुआ करते थे, आज वो उन्हीं के पास काम करते हैं। The guest was shocked, guest जो था वो बिल्कुल shocked हो गया, वो बिल्कुल shocked हो गया, surprised हो गया, और and said, और उसने कहा, fortune turns like a wheel, भाग्य जो होता है वो पहिए की तरह होता है। वन मैन इट लिफ्ट्स, एक आदमी ऊपर उठता है और दूसरा नीचे बैठ जाता है। डज नॉट द ओल्ड मैन ग्रीव ओवर, ठीक है, डज नॉट द ओल्ड मैन ग्रीव ओवर ऑल दैट ही हैज लॉस्ट, उसने बोला कि क्या एलायस, जो वो बूढ़ा आदमी है, वो शिकायत नहीं करता है कि उसका अब सब कुछ खत्म हो गया है। सो द गेस्ट कॉल्ड एलायस एंड हिज वाइफ एंड स्पोक टू देम, गेस्ट ने एलायस और उसकी वाइफ को बुलाया और उनसे बात की। एलायस सेड, If I were to tell you what is happiness, अगर मैं आपको बताऊं कि खुशी क्या है, and what is misfortune, और दुर्भाग्य क्या है, you would not believe me, आप मेरा विश्वास नहीं करेंगे। You had better ask my wife, इससे अच्छा होगा कि आप मेरी पत्नी से पूछिए। His wife said, उसकी पत्नी ने कहा, My old man and I lived for 50 years, मैं और मेरे जो बूढ़े पति हैं, वो लगभग 50 सालों तक काम किए, लुकिंग फॉर हैप्पीनेस, और वो खुशियाँ ढूंढते रहे एंड नॉट फाइंडिंग इट, और उनको खुशी मिली नहीं। वेन दे वर रिच, जब वो अमीर थे, वी हैड नो टाइम टू टॉक टू वन अनदर, उनके पास बिल्कुल भी समय नहीं था एक दूसरे से बात करने के लिए। वी स्पेंट मच टाइम लुकिंग आफ्टर द विजिटर्स, इनका ज़्यादातर समय जो लोग घर पे गेस्ट आते थे, काम करने में, लेबरर्स को अटेंड करने में, और एंड वरिंग अबाउट आर कैटल, और अपने पशुओं के बारे में सोचने में ही इनका सारा दिन निकल जाता था। बिसाइड्स, इसके अलावा माई ओल्ड मैन एंड आई यूज टू डिसअग्री, ठीक है, ये जो ओल्ड मैन थे और जो इनकी वाइफ थी, ये हर बात पर डिसअग्री करते थे। ज़्यादातर बातों पे इनके आंसर एक जैसे नहीं होते थे, और वो येल मीन्स चिल्लाते थे, एंड हैव अ रो, रो मीन्स क्या होता है, फाइट, और वो लड़ाई भी करते थे, ठीक है, मीन्स जब उनके पास सब कुछ था तब भी वो खुश नहीं थे, वो आपस में लड़ाई करते थे, दिन भर गेस्ट को अटेंड करते थे, और उनका सारा समय चिंता में निकल जाता था। Now my husband and I live peacefully. अब मैं और मेरे पति जो हैं वो शांति के साथ रहते हैं। With nothing to quarrel about. अब हमारे पास लड़ने के लिए कुछ नहीं है। We have nothing to worry. और किसी चीज़ की चिंता भी करने के लिए नहीं है। But just think how best to serve our master. हम बस यही सोचते हैं कि हम अपने मालिक की सेवा कैसे करें। We work as much as we can. हम
उतनी मेहनत करते हैं जितनी हम कर सकते हैं, एंड वी गेट फूड एंड क्लोथ्स, और इसके बदले में हमें भोजन और कपड़ा मिलता है. वी हैव फर टू वेयर एंड फ्यूल टू, हमें फर मिलता है पहनने के लिए, एंड फ्यूल टू बर्न, और फ्यूल मिलता है जलाने के लिए. व्हेन इट इज कोल्ड, जब बहुत ठंड होती है, वी हैव ऑल द टाइम टू टॉक, ठीक है, हमारे पास बात करने के लिए बहुत सारा समय होता है, एंड द टाइम टू प्रे, और प्रार्थना करने के लिए भी समय होता है. एट लास्ट वी हैव फाउंड हैप्पीनेस, और अंत में हमें खुशी मिल गई. द गेस्ट इनिशियली लाफ्ड, जो गेस्ट थे वो शुरू में ही हंसने लगे, बट सून रियलाइज, लेकिन उन्होंने एहसास कर लिया that what Elias was saying was indeed the truth of life. Elias जो कह रहा था वही जीवन का सत्य होता है. Okay, so thank you.